विकासखंड बंडा के ग्राम अख्तियारपुर, धोकल व कई गांव में शनिवार को शाम 5 बजे कई गांव में हल्की हल्की बारिश के साथ साथ तेज हवाओं के साथ तेज रफ्तार से ओले गिरने लगे। ओले इतने थे कि आप देखकर चौंक जाएंगे, जिससे किसानों की गेहूं की फसलों का काफ़ी नुकसान हुआ। वे मौसम का अचानक मिजाज बदलने से किसानों के चेहरे पर मायूसी सी छा गई। पिछले वर्ष की भांति इस बार भी बारिश हुई, किसान 6 महीनों की मेहनत बेकार हो गई। ग्रामीणों ने हल्का के लेखपाल को बताया, लेकिन अभी तक जांच करने नहीं पहुंचे। देखिए प्रदीप कुमार की रिपोर्ट।